सिंह पटेल प्रयागराज से आप सभी का स्वागत करता हूं। और दोस्तों अभी मैं निकल पड़ा हूं इलाहाबाद के लिए। ये रहा मेरा जोमेटो का बैग, आप लोग दे सकते हैं। तो अभी चलते हैं इलाहाबाद, क्योंकि थोड़ा मौसम गड़बड़ है। हम लोग जिसको गांव में बोलते हैं घेरा हुआ है। तो अभी चलते फटाफट वहां, देखते हैं आज कितने कमाई होती है। कल यार दोस्तों मैंने 850 की कमाई किया था, क्योंकि कल बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा था। और दोस्तों क्या ही बताएं, मेरे गांव के लोग और जो मेरे को देखते हैं वीडियो बनाते हुए, वो ताना मारते हैं कि ये क्या करेगा क्या नहीं करेगा। तो दोस्तों मैं उन लोग को बताना चाहता हूं कि पौधे से पेड़ बनने में टाइम लगता है और सोने से हीरा बनने में टाइम लगता है। तो टाइम तो लगेगा ना भाई, पर चमकूंगा ज़रूर। मेहनत, लोग कहते ना मेहनत करो, मेहनत कभी खाली नहीं जाती यार, नहीं तो कल सफलता ज़रूर मिलेगा। तो इसीलिए दोस्तों मैं मेहनत कर रहा हूँ। तो अभी चलते हैं फटाफट इलाहाबाद के लिए और अपने लाइफ स्टाइल के बारे में बताते रहते हैं। और मेरा चैलेंज है 90 दिन का, 90 दिन आपको डेली ब्लॉग आता रहेगा। तो अभी चलते हैं फटाफट इलाहाबाद, फिर वहाँ पे देखते हैं क्या है क्या नहीं, सब कुछ आप लोग को दिखाएंगे। तो आप लोग मेरे ब्लॉग में बने रहिएगा। और अभी जस्ट पहुँचा हूँ यार, 1.5 घंटे लगे आने में। तो यहाँ पे आया तो अपना जोमेटो भी लॉगिन कर दिया हूँ। अब देखते हैं कितना टाइम लगता है, कब ऑर्डर आता है कब नहीं आता। ये सब कुछ आप लोग को दिखाते हैं और कहाँ का ऑर्डर आएगा, सब कुछ फोटो वोटो सब कुछ दिखाएंगे। तो आप लोग मेरे ब्लॉग में बने रहिएगा। और यार क्या ही बताऊँ, तो चलो अभी देखते हैं, इंतज़ार करते हैं, अपने लाइफ के बारे में बताएंगे आप लोग को। तो आप लोग मेरे, मैं बात करूँगा जोमेटो में अच्छा कमाने का पैसा और मौका पाएँ, क्योंकि इस टाइम पे जोमेटो ने बहुत अच्छा ऑफ़र दिया है। और जोमेटो में बढ़िया बोन तो दे रहा है। और जोमेटो में बहुत खास फीचर ये है कि आप अगर कुछ भी ऑर्डर करते हैं 70% आपको छूट मिलता है यार, 70%। और दूसरी बात ये है कि अगर आप अपने आईडी को किसी अपने दोस्त को रिफ़ंड करते हैं तो उसमें से 8,000 रुपये आप कमा सकते हैं। जोमेटो ने कमाई को बहुत अच्छा ऑफ़र दिया है, इस टाइम पे बहुत अच्छा ऑफ़र चल रहा है। और यार जोमेटो में काम करने का मौका बहुत अच्छा है और कमाई बहुत अच्छा होता है, कम बजट में ज़्यादा कमाई। हाँ, आईडी क्या है, जोमेटो का ऐप आता है, आप वहाँ पे जाके अपना आधार कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस लगा के आप जोमेटो लॉगिन कर सकते हैं और जोमेटो चला सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। यार इतना ज़्यादा पैसा कमाएंगे ना, 30 से 40 हज़ार रुपये हर महीने, क्या ही बताऊँ। तो मैं तो अभी कमा के आ रहा हूँ, 2 ऑर्डर किया। तो अभी चलते हैं, देखते हैं क्या होता है क्या नहीं, फिर आप लोग को बताते हैं। देखते हैं ऑर्डर आता है कि नहीं आता। 2 ऑर्डर आया था तो उसको मैं रिफ़ंड कर दिया, मतलब दे दिया हूँ। तो उसके बाद चलते हैं, देखते हैं कितना ऑर्डर आया था। क्या आ रहा था पार्सल देने, तो यार देख लो मैं भीग गया, इतना तेज़ बारिश हो रहा है इलाहाबाद में, लोग देख सकते हैं। तो अभी जा रहा था पार्सल देने। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये हैं थोड़ा बारिश की रुकती है तो चलेंगे सिविल लाइन। अभी खाना भी नहीं खाया यार, मैं कुछ आप लोग को बता दिया जाए पार्सल देके। और अभी तक बज रहे हैं 12:30 और दोस्त अभी तक मेरा कुल कमाई हुई 350 का। तो चलते हैं फटाफट, फ़ोन रख लेते हैं, नहीं फ़ोन भीग जाएगा तो गीला हो जाएगा, काम नहीं कर पाएंगे। तो फिर आप लोग से मिलते हैं, बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा है यार, देखते हैं कब निकलते, फिर उसके बाद चलेंगे सिविल लाइन, फिर आप लोग को दिखाएंगे। तो अब मेरे के बज रहे 6:30 और मैं अभी एक ऑर्डर आया था उसको मतलब दे के आ चुका हूँ सिविल लाइन। और यार गाड़ी चलाते चले जनती जटी कुली पे सैया जिलू भाई जइहे, पूरा शरीर थक जाता है। तो भी चलते हैं, अब घर सोचते हैं बंद करें, घर भी चलते, क्योंकि मौसम ज़्यादा गड़बड़ है और मैं आज भीग गया तो हल्का हल्का बुखार जनाई दे रहा है। तो अब यहाँ से निकलते हैं घर पहुँच के फिर देखते हैं क्या है क्या नहीं, सब कुछ आप लोग को बताएंगे। रास्ते में पानी बरसता है कि नहीं मिलता, क्या है।